तो गाइस अभी मैं गो के साउंड टेस्ट कर रहा हूँ काफ़ी दूर तक, इस वजह से लेके वाह उतनी दूर तक इसका साउंड टेस्ट करूँगा। तो आप साउंड टेस्ट में रहिएगा। सब प्ले कर दिया मैंने, दूर जाते रहूँगा तो स्पीकर की लेंथ देखा दूँगा। तो मैं अभी बहुत दूर 15 से 20 मीटर तक दूर आ देख सकते हो। तो तक साउंड क्लियर आ रहा है, तक देखो कितना दूर है, देखो तो यार देखो गाइस बाहर कैसा साउंड है, देख लो ये देखो इतना बड़े एरिया में, देखो कितना बड़ा एरिया। अभी और दूर जाऊंगा, ये देखो बहुत दूर आ चुका अभी, ये देखो अभी मैं इन चीज़ का प्ले करूँगा। गाइस ऐड लगती है सिर्फ, अब मैं स्पीकर के थोड़ा पास जाऊँगा, गाना चेंज करूँगा। यार देखो स्पीकर यहाँ पर ये हिल रहा था, ये हिलता है मतलब वाइब्रेट होता है। देखो और एंड कॉन्स्टेलेशन, देखो गाइस हमारे पर ऑरेंज कॉन्स्टेलेशन दिखता है। तो ये रहा ऑरेंज हमारा, और इतना तो पास है। अभी मैं यहाँ पर लाइट थी, अभी मैं एक डार्क स्काई पे आ चुका। और देखो अल्डेब्रान, बहुत सारे स्टार्स है यहाँ पर, ऊपर भी है। और यहाँ पर हमारा स्पीकर है। अभी हम चलेंगे बेस वाले सॉन्ग, फुल बेस चलो, और फुल बेस टेस्ट करते हैं अभी। रात के 10 बजे गए यहाँ पर, और मैं गाने बजे रहा, सब सो रहे। आप देख सकते हो सब सो रहे यहाँ पर, सब सो रहे गए, ये देखो सो रहे सब। ये हमारा घर है, मैं जागा हूँ और मैं स्पीकर बजा रहा हूँ यहाँ पर आपके लिए। भाई खतरा है लेकिन। तो कैसी लगे साउंड टेस्ट फॉर लॉन्ग, तो उतना दूर गया भाई, उधर तक वो वॉल, उधर तक गाड़ी तक भी आवाज़ जाती है उसकी। लेकिन उधर दौड़ने जगह ऊपर कुत्ते थे गाइस, वो काटते हैं, तो इतना दूर गया। और इसकी साउंड भी काफ़ी अच्छी है, ऐसे नहीं यहाँ तक की आवाज़ आती है, पूरा उधर तक जाती है आवाज़। भाई पार्टी के लिए काफ़ी अच्छा है, छोटी पार्टी के लिए। बस स्पीकर है, अंडर 50 100 रुपीज़। कैसे लगी साउंड टेस्ट पता ना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।